हाय फ्रेंड्स, दिस इज़ माय न्यू ट्रैक्टर ट्रैक स्टार। यह ट्रैक्टर महिंद्रा का थर्ड ब्रांड लॉन्चर ट्रैक्टर है और यह 45 हार्स पावर का ट्रैक्टर है। और जैसा कि 545 का नाम दिया तो 45 हार्स पावर का ये ट्रैक्टर दिया है। इसमें 4 सिलेंडर दिया हुआ है। सिलेंडर से आप देख सकते हैं 1 2 3 4 जिसके पंप्स हैं और सिलेंडर है। 4 सिलेंडर का ट्रैक्टर है और ये 3000 सीसी का इंजन है और इसका माइलेज भी बहुत अच्छा है। और ये काफ़ी अच्छा और कंफर्ट ट्रैक्टर है। आइए हम आपको इसके और भी फीचर के बारे में बताते हैं। ये इसका बैलेंस आगे का दिया है, बैलेंस बहुत ही अच्छा है। ये और ये मिला के दोनों 1 क्विंटल के अप्रॉक्स में है, मिला के दोनों। इसका लोगो बहुत ही अच्छा है। ये लोगो आप देख रहे हैं, ये टी टाइप का बना है। ये पेड़ का पौधा है। ये इसका मतलब है ग्रीन मतलब हरा भरा। और उसकी हेडलाइट्स हैं, साइड में हेडलाइट्स दी हुई हैं। और इसके बाद फिल्टर रहा, इसका फिल्टर दिया था। ये इसका इसमें रेडिएटर लगा है। इसका रेडिएटर में पानी डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। और इसमें रेडिएटर कूलिंग ऑयल डाला जाता है, वो घंटे चलाने के बाद उसे बदला जाता है, सर्विसिंग में चेंज किया जाता है। इसका साइलेंसर भी बहुत ही अच्छा है दिया है। ये अंदर से है, ये निकल भी सकता है, ये निकालना चाहेंगे तो। और इसका स्टेयरिंग बहुत ही अच्छा है। ये हम आपको उधर से दिखाते हैं। और इसमें सिंगल क्लच है, डबल क्लच भी आता है, बट ये मेरा सिंगल क्लच है। और इसमें 8 फॉरवर्ड एंड 2 रिवर्स गियर्स हैं, 4 आगे के और 2 रिवर्स गियर हैं। इसका हैंडलिंग बहुत ही अच्छा है। और जैसा कि आप देख सकते हैं एकदम कार के माफिक दिखता है और ये दिख रहा है। और हम आपको अभी दिखाते हैं इसका गियर। ये इसका मीटर देख रहे हैं। ये डिजिटल एनालॉग दोनों मीटर्स हैं। ये आरपीएम बताता है, ये पेट्रोल फ्यूल बताता है, और ये बैटरी का है, और ये टेम्परेचर का है। और इसमें हमारा हावर्स बताता है ट्रैक्टर की सर्विसिंग कितने करवाना है, कितने में नहीं करवाना है। और इसमें भी ये टी दिया है, ये ट्रैक स्टार। इसका हैंडल ये 2 ईयर गारंटी है, 2 ईयर वारंटी है इस ट्रैक्टर की। और इसमें जो ब्रेक दी हुई है, ये ब्रेक बहुत ही अच्छी ब्रेक्स हैं। ये इसमें ऑयल इमर्स ब्रेक है, डिस्क ब्रेक है। और इसका गियर ये रहा, ये इसका गियर है। ये सेम टू सेम महिंद्रा का ही है, महिंद्रा ट्रैक्टर ही है। इसका क्लच है, ये क्लच भी बहुत ही सूटेबल है किसान भाइयों के लिए। और इसका सेम महिंद्रा वाला प्रोसेस है, ये हाई लो मीटर। और इसका रहा डीसी सिस्टम। इसकी सीट बहुत ही कंफर्ट है। ये इसकी सीट रही, ये एडजस्टेबल सीट है। इसको हम अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। ये यहाँ से इसको दबा के आगे पीछे कर सकते हैं। और इसका टायर जो है, टायर इसका दिया है 13/6/28 का। ये इसका टायर 13/6/28 है। इसमें रोटावेटर भी बहुत अच्छा चलता है। और ये हम आपको बैक साइड ले चलते हैं। ये रहा इसका बैक साइड। ये अभी तो फिलहाल इसमें कल्टीवेटर लगा हुआ है। ये रहा, इसे महिंद्रा है। और हाँ, एक बात, इसकी लिफ्टिंग कैपेसिटी 1400 टन है। 1400 टन सभी ट्रैक्टर्स का होता है, 1400 1500। और इसका ये हाइड्रोलिक्स है, ये ट्रॉली में यूज किया जाता है। ये इसका स्विच है। और इसमें एक खास बात है, ये डीसी चार्जिंग है। ये इसमें आप मोबाइल भी चार्ज कर सकते हैं आराम से, डीसी चार्जर लगा के 12 वोल्ट का। ये इसका लोगो है, नया फीचर है अभी, काफ़ी अच्छा ट्रैक्टर है। इसकी बैटरी साइड में दी हुई है, इसकी बैटरी है। और इसका ऑयल चेकिंग यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ से ऑयल आप चेक कर सकते हैं। इसकी टैंक जो डीजल टैंक दिया है वो 63 लीटर्स की है। ये साइड में इसका टैंक दिया है 63 लीटर्स। एंड इसका टोटल वेट है 1890 kg। ये पूरे ट्रैक्टर का वेट है 1890 kg, अप्रॉक्स में 20 कुंटल।
एंड इसका व्हील बेस है 1950 mm। ओवरऑल लेंथ इसकी है 35-25 मिलीमीटर और इसका ओवरऑल वेथ जो है 1750 mm है। इसकी लिफ्टिंग कैपेसिटी तो मैंने बता दिया था आपको 1400। और इसका व्हील ड्राइव 2 है।